डाबर इंडिया से एक्सपर्ट्स की टीम आज पहुंची गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल सेक्टर 6 पंचकुला हरियाणा में। छात्रों को उन्होंने अवेयर किया कि कोल्ड एंड कफ कैसे होता है, क्या है इसके लक्षण और कैसे होती है इसकी रोकथाम। आइए मिलते हैं इस एक्सपर्ट्स टीम से। गुड आफ्टरनून बच्चों। आवाज कम आई, पीछे से तो आई नहीं। ये आवाज आई कुछ है। चलो, आपको पता है आज हम यहाँ पे क्यों मिले हैं? नो सर, किसको पता है? हाथ उठा के सब एक साथ नहीं बोलेंगे। एक हाथ उठा के। हाँ, ये सही बात बोल रही है। जैसे आप लोग जानते हैं बारिश का मौसम चल रहा है ना। बारिश के साथ हमको बहुत अच्छी चीजें मिलती है, जैसे गर्मी से राहत मिलती है, तो पानी मिलता है, ये सब मिलता है। लेकिन इसके साथ कुछ ऐसी चीजें भी आती है जो हमें अच्छा नहीं लगता है। वो क्या है? डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, बीमारियां हो गई, ऐसे होती है ना। तो आप लोगों में से कितने लोगों को ऐसा होता है हर साल? कितनी बार होता है? नहीं होता है? अच्छा, तो चलो आज हम शुरू करते हैं। क्या है कि कुछ लोग आपके बीच में लोग आए हुए हैं, कुछ लोग ऐसे जो दिल्ली से आए सिर्फ आपके लिए, आपसे मिलने के लिए और आपको जानकारी देने के लिए। तो उनको वेलकम कर ले एक बार। मैं एक एक करके नाम दूंगा, आप लोग क्या करोगे? ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्। आदरणीय प्रिंसिपल महोदय, अनिकेत दास। आज हम लोग गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल चंडीगढ़ में हैं, पंचकुला में हैं। आज डाबर हनीट्रस्ट की तरफ से हम लोग बच्चों को सर्दी और खांसी से आज़ादी दिलाने के लिए उनको एजुकेट कर रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि सर्दी इस बदलते मौसम में सर्दी और खांसी से कैसे आज़ादी पाया जाए। इसके साथ साथ उनको हनीट्रस्ट का हम लोग उनको सैम्पलिंग भी कर रहे हैं उनको, सो दैट दे कैन यूज़ द प्रोडक्ट। आप कितने स्कूलों में ये प्रोग्राम चला चुके हैं और चलाने वाले हैं? ये प्रोग्राम हम लोग ऑल इंडिया में 10,000 से ज़्यादा बच्चों को रीच कर रहे हैं और 6-7 स्टेट में हम लोग इसको कर रहे हैं, मल्टीपल सिटीज़ में। इसके बाद हम लोग लखनऊ, कलकत्ता, पुणे और ये सब सिटीज़ में जाएंगे। मोहाली आए, यहाँ का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। पंचकुला में हम लोग हनीट्रस्ट के लिए काफ़ी काम करते हैं। हम लोगों के जो और रिप्रेजेंटेटिव हैं कपूर साहब और समीर साहब, उनको भी मैं बुलाना चाहूँगा। तो पंचकुला एंड चंडीगढ़ में हनीट्रस्ट का काफ़ी काम करते हैं हम लोग। पहले भी काफ़ी काम कर चुके हैं। सर आप लोग भी बताइए सर क्या है ये हनीट्रस्ट सिरप जो है। ये हमारे नॉर्थ में पंजाब, हरियाणा और दिल्ली, इसमें काफ़ी इसकी सेल भी है और काफ़ी किफ़ायती और हर्बल आयुर्वेदिक, प्योर आयुर्वेदिक जो अगर दवा की बात करें तो हनीट्रस्ट का नाम सबसे प्रथम आता है। उसके बाद में दूसरे टॉनिक्स हैं। आयुर्वेदिक का सबसे बड़ा फ़ायदा यही रहता है कि इसमें किसी भी तरह की नींद आना, जैसे एलोपैथी दवाई के बाद में आदमी को नींद आएगी, थोड़ी सी गर्मी लगेगी या अनइजीनेस होगा, हनीट्रस्ट एक ऐसा आयुर्वेदिक सिरप है जिसके अंदर किसी भी तरह के कोई भी बारी। समीर महाजन। मैं समीर महाजन हूँ और मैं एक्चुअल में हरियाणा का एरिया देखता हूँ। ये पंचकुला मेरे अंडर ही आता है यहाँ पे। तो ये हनीट्रस्ट, इसमें जो हम लोगों ने इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो सबसे उसमें बेनिफिट क्या है कि भी ये बच्चों के हिसाब से अगर हम लोगों ने प्रोडक्ट बनाया है, तो अगर आप कोई भी प्रोडक्ट, जब उनका सबसे बेनिफिट ये होता है कि जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो उनको कहीं से अनईजीनेस फील नहीं होना चाहिए। तो ये लेने के बाद जब पेरेंट्स सवेरे अगर बच्चे को ये डोज दे के भेजते हैं तो उनका पूरा वो रहता है कि ठीक रहते हैं वो पूरा। उसके हरियाणा आप देखते हैं, हरियाणा में गाँव से बहुत बच्चे होते हैं, स्कूल में भी काफ़ी लोग रूरल एरिया के लग रहे हैं। मुझे पेन बहुत कम लगे, तो
यहाँ पे बीमारी होने की बहुत उम्मीद रहती है। हाँ। तो थोड़ा सा बताइए कितना परसेंटेज होता है कफ एंड कोल्ड को वेदर के चेंज के साथ बदलते हुए? एक्चुअली कफ एंड कोल्ड ना अगर आप देखेंगे तो कॉमन एलिमेंट्स में काफ़ी ऊपर पाया जाता है। इंडिया में 5 में से 1 बच्चे हमेशा कफ एंड कोल्ड के शिकार रहते हैं। तो कफ एंड कोल्ड काफ़ी कॉमन होता है और इसमें प्रॉब्लम ये होता है कि कफ एंड कोल्ड अगर ठीक टाइम से इसका ट्रीटमेंट नहीं किया जाए तो आगे जाके फिर बाकी कई सारी बीमारियों के कारण हो सकता है। तो इसलिए हम लोग स्कूल में इसीलिए आ रहे हैं कि कफ एंड कोल्ड को पहले शुरू में ही ख़त्म किया जाए, इससे आज़ादी दिलाया जाए, सो दैट आगे जाके बच्चे और बीमार ना हो, उनको अपनी पढ़ाई और अपनी जो लाइफ है उसको अच्छे से वो लोग एंजॉय कर पाए।